ये आदमी जब फ्रिज से बोतल निकालकर उसे बंद करने की कोशिश करता है तो वह बंद नहीं होता और ज्यादा छेड़छाड़ करने पर उसका हैंडल टूट जाता है, जिसे देखकर फ्रिज बहुत दुखी होता है। फिर फ्रिज का मालिक वहाँ से जाने लगता है। तब फ्रिज देखता है उसके मालिक के हाथ में एक फ्रिज की फोटो है। फ्रिज को लगता है उसका मालिक नया फ्रिज लेने वाला है, इसीलिए वह दुखी होकर अपने मालिक को छोड़कर चले जाता है। जब उसका मालिक घर आता है अपने फ्रिज को न देखकर रोने लगता है। तब मालिक उसको ढूंढने लगता है और कुछ दूर जाने पर उसे 2 नया फ्रिज दिखता है और फ्रिज को फोटो दिखाकर उसका पता पूछता है, लेकिन वे उन्हें नहीं बताते। फिर छोटा फ्रिज उसे इशारा करके बता देता है। आखिरकार मालिक उसे ढूंढ लेता है। तब वह फ्रिज से पूछता है कि वह अपने मालिक को छोड़कर क्यों गया था। तब फ्रिज उसे नए फ्रिज का फोटो दिखाता है। तब मालिक सब कुछ समझ जाता है। तब मालिक उसे हैंडल दिखाता है, जिसे देखकर फ्रिज बहुत खुश होता है और वह दोनों साथ साथ रहने लगते हैं।